Hi guys, welcome back to my channel. I hope you guys are doing absolutely well. This video is all about unboxing my Smytten box. I'll tell you more about this app later on, but first let us just get into this unboxing session. तो ये सारे प्रोडक्ट्स हैं. ये था, मैंने मामाअर्थ का अर्बन फेस मास्क ऑर्डर किया था. ये काफ़ी ज़्यादा छोटा है, काफ़ी क्यूट है. इसका पैकेजिंग 25 ग्राम्स. ओके, सो ये 25 ग्राम्स का ये एक बॉटल है, आई मीन ट्यूब. इसकी MRP प्राइस इज़ 99 रुपीज़. ये आपको दिखेगा नहीं. इसकी MRP प्राइस है 99 रुपीज़. और ओके, तो मुझे इसका बड़ा पैक चाहिए था, आई मीन द फुल साइज़ वाला, बट ये मुझे ट्रायल सेक्शन में दिख गया. तो आई थॉट कि पहले ट्राई कर लेते हैं. अगर मुझे पसंद आया और मुझे सूट करा तो मैं इसका फुल पैक ऑर्डर करूँगी. सो दैट्स दैट. एंड नेक्स्ट इज़ दिस. ये भी मामाअर्थ से है, मिल्की सॉफ्ट फेस क्रीम फॉर बेबीज़. सो आई एम सून गोइंग टू बी अ मासी. सो और ये मुझे दिख गया तो मैंने ये ऑर्डर कर लिया मेरे क्यूट से एंजल या प्रिंसेस के लिए, लाइक प्रिंस या प्रिंसेस के लिए जो भी होगा. तो मैंने एक ऑर्डर कर लिया. और देन आई हैव दिस एक्टिव सिल्वर आयन डिओड्रेंट क्रीम. ओके, सो ये डिओड्रेंट क्रीम है, काफ़ी ज़्यादा छोटू सा है, बट ठीक है. इसके प्रोडक्ट्स है एंड इट स्मेल्स सो गुड. I mean, they have a mint in it, lemon Japanese mint with real silver. Okay, इसका MRP प्राइस is 102. ये छोटे से बॉटल का. एंड देन आई हैव दिस बॉन्जोर पेरिस का नेल पेंट, और इसकी MRP प्राइस है 95 रुपीज़. ओके, ये आई हैव, ये दूसरा है मेरे पास जो पहले का रखा है वो है. एंड देन आई ऑर्डर दिस वाइट. देन आई हैव दिस क्यूट लिटिल पॉकेट परफ्यूम, लाइक दिस इज़ अ मिस्ट. लेट मी जस्ट, ओह wow, this smells so good. This smells really good. I love it. Like this is quite pocket friendly, like और इसकी MRP प्राइस pocket friendly as in like you can carry in your pocket. और ये pocket friendly भी है यार, but इसका MRP प्राइस नहीं दिया है इसमें. Sorry, इसका MRP प्राइस नहीं. Then I have this plum का green tea mattifying moisturizer. I wanted the bigger one, but then I saw this and I thought let's just try it first and then order it, the bigger one. Then और इसका MRP price is 150 you guys. और ये प्लम का मैंने, और एक पोर क्लिनजिंग फेस वॉश ये भी मैंने ऑर्डर किया था मेरे ट्रायल सेक्शन में, और ये भी मुझे ट्राई आउट करना था इसलिए मैंने किया था ऑर्डर. और इसका MRP प्राइस है 99 रुपीज़. देन आई गॉट दिस स्मिटन ट्रैवल पाउच एंड स्मिटन रिटर्न ऑन इट एंड आई डिडंट ऐड इट इन माई कार्ट. आई गॉट दिस फॉर फ्री एंड द क्वालिटी इज़ सो गुड. लाइक लुक एट दिस एंड दिस जिप इज़ सो स्मूथ. वाओ, क्वाइट लाइक छोटू सा पैकेट जिसमें मेरा हैंडी सारा कुछ जो भी मैंने लिया है वो सारा कुछ इसमें कैरी करके आई कैन ट्रैवल अराउंड. आई एम लविंग दिस कलर. लकीली वहाँ पे ये कलर था. जनरली कलर्स चेंज होते हैं, लाइक ब्लैक में भी मिलेगा आपको, मिंट ग्रीन में भी मिलेगा, तो मुझे ये मिला लकीली brown color. So you guys need to first of all download the app. I'll put the link in my description box, then you can go there and download the app, and then you have to just register yourself, like fill up the regular informations like your name, age, country and email ID and stuff like that. After you are registered, then you will immediately get 6 trial points which will help you to get this products. So first registration के बाद ही आपको 6 points मिल जाएंगे ऐप की तरफ से. फिर आपको 2 सेक्शंस होंगे. जब ऐप आप ओपन करेंगे तो आपको 2 सेक्शंस मिलेंगे, एक होगा ट्रायल सेक्शन और एक शॉप सेक्शन. तो आपको ट्रायल सेक्शंस में ये सारे प्रोडक्ट्स मिलेंगे, और आप चाहें तो शॉप सेक्शन में भी आप
परचेज़ कर सकते हैं, वो बिग साइज़ की जो अपने ओरिजिनल साइज़ के प्रोडक्ट्स रहेंगे वो आपको वहाँ पे मिलेंगे। और ये जो ट्रायल सेक्शन है, आपको ये सब मिनिएचर्स कह लीजिए उन प्रोडक्ट्स का, तो आपको वो सब चीज़ 15 ml और 30 ml के बॉटल्स वगैरह, बॉटल या सैशेज, वो सब मिलेंगे आपको। हर एक प्रोडक्ट्स में एक ट्रायल पॉइंट दिया जाएगा। आई मीन दिस प्रोडक्ट के लिए मुझे एक ट्रायल पॉइंट दिए थे, और कुछ प्रोडक्ट्स के लिए आपको 2 ट्रायल पॉइंट्स मिलेंगे, कुछ के लिए 3 मिलेंगे, और कुछ के लिए 5 या 6, कितने भी मिल सकते हैं आपको। 6 इज़ द लास्ट, 6 ट्रायल पॉइंट्स इज़ लास्ट। अगर आपको किसी प्रोडक्ट में, सपोज दिस प्रोडक्ट में आपको 6 ट्रायल पॉइंट्स मिल रहे हैं, तो आपको सिर्फ ये एक ही प्रोडक्ट मिलेगा। तो हर एक 6, मैंने जो ये 6 प्रोडक्ट्स लिए हैं उसके लिए मुझे एक सिर्फ ट्रायल पॉइंट्स मिले। और जैसे ही आपका ट्रायल पॉइंट्स ख़त्म होता है, वहाँ पे आपका कोई भी प्रोडक्ट कार्ट में ऐड नहीं होगा, वहीं पर स्टॉप हो जाएगा। आपके मेन कार्ट में आपको आएगा प्रोसीड टू ऑर्डर। आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं या फिर कैश ऑन डिलीवरी करना चाहते हैं, तो दोनों ऑप्शन है आपके पास। और अगर आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको 169 समथिंग कैशबैक मिलेगा इन जस्ट फ्यू आवर्स आई गेस। और अगर आप कैश ऑन डिलीवरी करते हैं तो आपको 199 पे करना पड़ेगा, और ऐसे भी 199 पे करना पड़ेगा, और इसमें भी 199 पे करना पड़ेगा। आपको कैशबैक आएगा इंस्टेंट, बट आपके स्मिटन वॉलेट में, आपके मेन ट्रांजैक्शन अकाउंट, आपके मेन बैंक अकाउंट में नहीं। फिर आपका ऑप्शन आएगा कि आपको 6 ट्रायल पॉइंट्स और ऐड करने हैं, या फिर आपको अगर मेन कोई परचेज़ करना है फुल साइज़ का प्रोडक्ट, तो उसमें 10-20% कुछ ऑफ मिलेगा। कैशबैक अमाउंट है आपका। ट्रायल सेक्शन में आप कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर फुल साइज़ आपको कुछ परचेज़ करना है प्रोडक्ट, उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो मैंने तो मेरा यही कर लिया था ट्रायल वापस। और ये काफ़ी अच्छा स्ट्रैटेजी है कंपनीज़ का। आई फील लाइक इट्स मोर लाइक बाय एंड ट्राई कि आप अगर परचेज़ करेंगे तो आपको 199 देना है, वो इंस्टेंट कैशबैक देंगे, उससे वो 6 पॉइंट्स आपको देंगे आपके स्मिटन वॉलेट में। फिर आपको वापस से ट्रायल प्रोडक्ट्स आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से आई मीन ये एंगेज रखना अपने कस्टमर्स को। और आपको प्रोडक्ट्स भी मिल जाते हैं, लाइक अच्छे ब्रांड्स हैं, लाइक प्लम है, मामाअर्थ है, VLCC, और बहुत सारे ब्रांड्स हैं। अगर आप चेक करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा ब्रांड्स हैं। सो आई फील इट्स अ गुड डील, एंड आई वुड सजेस्ट यू गाइज टू प्लीज़ ट्राई इट वंस। लाइक अगर मैं ये सब कैलकुलेट भी करूँ, जो मैंने 199 पे किए थे, उससे कई ज़्यादा होंगे आई फील। सो दिस ऐप इज़ नॉट ओनली फॉर गर्ल्स बट ऑल्सो फॉर द बॉयज़। सो इफ़ you guys are interested, then go to the link in the bio and download the app and get the instant 6 points. So that's it for this video. I hope this video was helpful, and please do let me know in the comment section below if you guys have tried this app already or going to try this app after watching my video. And I shall see you in my next video. Till then, make sure you like, comment and subscribe to my YouTube channel, and press the bell icon to never miss any update for my future video. Bye.